मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडे वी विल डू द नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज़ गैलीलियोज एक्सप्लेनेशन ऑफ मोशन. बिफोर आइजक न्यूटन, ऑल वर थिंकिंग दैट एवरी ऑब्जेक्ट कम्स टू रेस्ट आफ्टर मोशन. बट इन 17th सेंचुरी इन इटली, गैलीलियो वॉज अ साइंटिस्ट हु ऑल्सो गेव द फर्स्ट कॉन्सेप्ट ऑफ द इनर्शिया. He told that a force is responsible which brings any object in motion to their rest. Okay, that's why he performed some experiment. Here we are discussing about the experiment of Galileo. First of all, he take two sledges or inclined surfaces. Okay, both the inclined surfaces were at the same angle. But both the angles were having some friction. Here friction was present. So when first ball, he drop a ball from one side, and the ball when went to the other side, then it height continuously reduces and at last it comes to the rest, because here friction is there and we know friction is responsible to stop an object. Afterwards, he replaced the friction surface with the frictionless surface. Means he take now two frictionless inclined surfaces and keep both the surfaces at the same angle. That is, let consider it was theta is, or angle is equals to 70 degree. Theta is also means angle. Okay. Then when he dropped the ball, then the ball on the other side also get the same height, and the ball was continuously moving to the same height, as it is frictionless surface and no force is acting on the ball to stop it. Now he continuously begins to reduce the angle of the other inclined surface. Like here it reduced the angle and theta is equals to 60 degree. So when he reduced the angle, then he saw that the ball was continuously moving at the same height. Means this height and this height was the same. Now what he did, again he reduced the angle up to 40 degree aur unhone kam ki angle. अगेन बॉल को छोड़ा तो बॉल वापस से सेम हाइट पे जाती है. दिस हाइट एंड दिस हाइट वॉज सेम ऑन अ फ्रिक्शनलेस सरफेस. अब उन्होंने क्या किया कि ये जो सेकेंड इंक्लाइंड सरफेस थी, इसको हटा के एक फ्रिक्शनलेस प्लेन सरफेस कर दिया. दैट इज़ उन्होंने थीटा को हटा ही दिया, एंगल उन्होंने 0 degree. देन और एक बहुत लंबी सरफेस ली, एंड ही सॉ दैट व्हेन ही ड्रॉप द बॉल, देन द बॉल वॉज कंटिन्यूसली मूविंग. ओके, इन सारे के सारे जो भी उन्होंने एक्सपेरिमेंटल सेटअप किया, इनसे उन्होंने एक कंक्लूज़न निकाला, एंड द कंक्लूज़न वॉज दैट कि ये जो बॉल है, बॉल इज़ कंटिन्यूसली इन मोशन, बट इवन इन फर्स्ट कंडीशन वी सॉ दैट द बॉल गेट कम्स टू रेस्ट बिकॉज अ फोर्स इज एक्टिंग ऑन द बॉल, दैट इज़ द फ्रिक्शन फोर्स. देयरफॉर ही कंक्लूडेड दैट एनी ऑब्जेक्ट रिमेन्स इन इट्स स्टेट ऑफ मोशन. ओके, और in its state of rest until an external force is applied on it, and external unbalanced force applying on the body here is the friction force. That's why it has come to rest, but here no friction force or no external force is applied. That's why the ball is in motion. Now we are going to discuss about the next heading, that is the inertia. What is inertia? Inertia किसी भी object की natural tendency होती है to remain in its own state of rest or motion. Natural tendency of an object to remain in its state of rest or motion. For example, on a roadside, a stone is there. We know that the stone has the tendency to remain in rest. ओके, जैसे रोड साइड पे हमने एक पत्थर देखा तो नेक्स्ट डे भी वो वहीं दिखेगा, बिकॉज इट्स नेचुरल टेंडेंसी इज इन रेस्ट. सो द इनर्शिया, इट शोज द इनर्शिया ऑफ रेस्ट. सो द स्टेट ऑफ रेस्ट इज इट्स इनर्शिया, और वी कैन से इट इज़ हैविंग इनर्शिया ऑफ रेस्ट. जैसे कि अर्थ है, वो रोटेट कर रही है, कंटिन्यूसली मूव कर रही है, देन दैट मीन्स दैट मोशन ऑफ अर्थ इज इनर्शिया ऑफ मोशन. ठीक है, तो ये नेचुरल टेंडेंसी ऑफ एन ऑब्जेक्ट टू रिमेन इन इट्स स्टेट ऑफ रेस्ट और मोशन, इट इज़ कॉल्ड इनर्शिया. नाउ देर आर थ्री टाइप्स ऑफ इनर्शिया: इनर्शिया ऑफ रेस्ट, इनर्शिया ऑफ मोशन एंड इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन. इनर्शिया ऑफ रेस्ट, कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में तो वो रेस्ट में रहना चाहेगी.
कोई ऑब्जेक्ट मोशन में तो वो मोशन ही करते रहना चाहेगी, कोई ऑब्जेक्ट अगर एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव कर रही है तो वो उसी डायरेक्शन में मूव करते रहना चाहेगी, जब तक कि यानी ये जो तीनों स्टेट्स है ये चेंज नहीं होंगी जब तक कि कोई बाहर से अनबैलेंस फोर्स अप्लाई ना हो. सो दिस नेचुरल टेंडेंसी ऑफ ऑब्जेक्ट इज कॉल्ड इनर्शिया. Now we will discuss about the first law of motion or law of inertia. It is a quite easy law. Actually, according to this law, if an object is in a state of rest, means it is not moving, or if an object is in a state of motion, that it is moving, then the state of object do not change till an external unbalanced force is applied on the object. So state changes only on applying unbalanced external force. जैसे कोई object है या कोई पत्थर है rest में है या कोई football है वो rest में है, तो जब तक हम football को kick नहीं करेंगे और बाहर से कोई force नहीं लगेगा तब तक वो move नहीं करेगी, यानी अपनी inertia of rest में ही रहेगी. अगर कोई ऑब्जेक्ट ऑलरेडी मूव कर रही है तो हम अगर उस पर फोर्स अप्लाई करेंगे तभी वो रुकेगी या उसकी स्पीड है वो चेंज होगी. तो किसी भी ऑब्जेक्ट की स्टेट चेंज करने के लिए एक्सटर्नल फोर्स की रिक्वायरमेंट ज़रूरी है, और एक्चुअल स्टेट को तो हम क्या कहते हैं, इनर्शिया. सो इट इज़ ऑल्सो नोन एज लॉ ऑफ इनर्शिया. सो अकॉर्डिंग टू द फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन द एवरी ऑब्जेक्ट हैज़ द टेंडेंसी टू रिमेन इन इट्स स्टेट ऑफ मोशन और रेस्ट, एंड दीज स्टेट विल नॉट चेंज विल चेंजेस ओनली ऑन अप्लाइंग द एक्सटर्नल फोर्स ऑन द ऑब्जेक्ट. Okay, so here are some examples related to the inertia, first law of motion or law of inertia. Like first example is there. देखो बच्चों, first example है कि मान लेते हैं कि देखो बहुत ही easy सा example है. जैसे मानो कि ये मैंने cart बना दी, बहुत easy example है. कोई person है वो cart पे बैठा है, cart rest में है. अब पीछे से किसी ने cart को धक्का लगाया force, तो person की body पीछे की तरफ धकेली जाएगी. मतलब हमें पीछे थोड़ा सा हम झुकेंगे. क्यों झुकेंगे? और कार्ट मोशन में आ जाएगी. देखो क्यों, या फिर एक अगर हम बस के अंदर हैं और बस में हम बैठे हैं, बस रेस्ट में है, बस स्टार्ट नहीं, जैसे ही बस चलना शुरू होती है हम थोड़ा सा पीछे की तरफ क्या है, झुकते हैं. क्यों ऐसा होता है? स्पीड बढ़ती है तो झुकते हैं. क्यों? देखो इसका एक रीज़न है, क्योंकि इनिशियली जो ये जो बॉडी है, या ये देखो ये जो पैर जो टिके हुए बॉडी के, या ये पूरी बॉडी है किसमें, रेस्ट में. लेकिन जैसे ही इस बस पे या कार्ट पे फोर्स अप्लाई हुआ, ये आगे की तरफ मूव की, तो जो ये पैर वाला पार्ट है ये जो इस गाड़ी के कांटेक्ट में, ये मोशन में आ गया. और ऊपर का जो पार्ट है वो क्या है, अभी भी रेस्ट में है. तो वो अपनी एक्चुअल पोजिशन में, गाड़ी आगे बढ़ेगी और वो अपनी एक्चुअल पोजिशन में रहने की टेंडेंसी है उसकी, दैट्स वाई वो पीछे की तरफ थोड़ा झुक जाता है. नेक्स्ट, सो दिस कंडीशन, दिस इज़ ड्यू टू द इनर्शिया ऑफ रेस्ट ऑफ द अपर पार्ट ऑफ द बॉडी. इसी तरह से अगर मान लीजिए कि कोई पर्सन है, वो ये गाड़ी है ऑलरेडी मूव कर रही है और हम इसमें बैठे हैं, और अचानक से ब्रेक अप्लाई हुए, मतलब फ्रिक्शन अपोजिट डायरेक्शन में अप्लाई हुआ, तो उस कंडीशन में क्या होता है, बॉडी है वो आगे की तरफ झुकती है. क्यों? क्योंकि ये रेस्ट में आ गई. रेस्ट में आने की वजह से जो पार्ट इस बस के कॉन्टैक्ट में, वो भी रेस्ट में आ गया, बट अपर पार्ट है कंटिन्यूसली द टेंडेंसी टू रिमेन इन मोशन. तो ये जो अपर पार्ट है बॉडी का, ये मोशन में रहना चाहता है, तो वो क्या आगे की तरफ झुकेगा कि वो मूव कर रहा है. ठीक है, ये एक रीज़न है कि हम बस या कार में बैठते हुए हम सीट बेल्ट पहनते हैं, कि अगर ब्रेक अप्लाई हुए तो ड्यू टू इनर्शिया ऑफ मोशन द अपर बॉडी पार्ट है उस पर इतना फोर्स लगेगा या इतनी तेज़ वो मूव कर रही है कि वो शीशे से कूद के बाहर चली जाएगी. ठीक है, वन मोर एग्जाम्पल इज़ देयर रिलेटेड टू द इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन. जैसे कि एक मोटरसाइकिल पे कोई पर्सन जा रहा है, अचानक से अगर किसी मोड़ पे, जैसे ये पर्सन जा रहा है और ये अचानक किसी टर्न पे यू टर्न आता है, तो आपने देखा होगा जो बॉडी होती है वो अंदर की तरफ या बाहर की तरफ झुकती है. ठीक है, टर्न हो जाती है बाइक. क्यों होती है? क्योंकि बॉडी की टेंडेंसी है वो क्या है, स्ट्रेट पाथ में जाने की है. बट तो इस वजह से क्या होती है कि जो स्ट्रेट में, यानी इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन की वजह से बॉडी है वो क्या होती है, बाइक है वो क्या है, झुक जाती है. ठीक है, तो दिस इज़ द फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन. रीड इट फ्रॉम द बुक एंड टेल मी योर क्वेरीज़.